वीडियो में जब भी कोई टेक्स्ट आता है या फिर फोटो आती है तो उसके साथ एक क्लिक की साउंड सुनाई देती है। इसको लगाते कैसे हैं? आ जाओ सिखाता हूँ। सबसे पहले अपनी वीडियो को इंस्टाग्राम एडिट पे खोल लो और जो भी टेक्स्ट या फोटो ऐड करना है उसको ऐड कर लो। अब जो एडिट की मेन लाइन है उसको टेक्स्ट या फोटो बिल्कुल स्टार्टिंग में लेके जाओ और नीचे साउंड का ऑप्शन पे क्लिक करो और यहाँ पर तुम्हें बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। कोई सा भी एक सेलेक्ट करो और डन कर दो और जैसे ही टेक्स्ट स्टार्ट होगा क्लिक की साउंड सुनाई देने लगेगी। ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।